वो कहता ये जो तेरा चेहरा है ना, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रकबक, जो तेरा चेहरा है ना, किसी का गोरा है तो किसी का ज्यादा गोरा है, किसी का गोरा है तो किसी का सांवला है, किसी का रंग गंदमी है। ये बंदे की मर्जी पे नहीं, ये अल्लाह कहता जैसे मैंने चाहा है ना। अगर आप ये आयत समझ जाए ना तो अपने आप से प्यार हो जाएगा। फिर काले स्याह रंग वाला बंदा भी कहेगा ओहो चेहरा मेरा है पर चाहत अल्लाह ताला की। फिर तो अपने आप से प्यार हो जाएगा, फिर तो अपने आप से मोहब्बत हो जाएगी। फिर तो इंसान कहेगा कि खुदा जाने बुलंदी है कि पस्ती, पर जहां मैं हूं वहां